हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राम सोनाली व्लॉग। तो आपण मैंने समस्ते भलरे थे बोली मु आशा करे। तो आज आम गोटे वाटरफॉल को जीवा जो वाटरफॉल की विभिन्न पर्वत श्रेणी किंबा हिल स्टेशन मध्य अच्छी जोड़ार ना हो कि मांकड़डिया वाटरफॉल। तो यही जो वाटरफॉलटा गजपति जिले में अच्छी। तो चलो देखिबा यार यही हिल स्टेशन रो सौंदर्यटा आपण मानू बहुत भल लागिबो। ए वीडियोटी आपण मानको केमिति लागिला आपण निश्चय कमेंट करी जणाइबे।